मैं इधर गाजर का पौधा लगाता हूँ और मैं इधर मिर्ची का पौधा लगाती हूँ और मैं तो इधर आलू का पौधा लगाऊंगा। मैं मेरे पौधे को पानी डालता हूँ। मैं भी मेरे पौधे को पानी देती हूँ और मैं भी मेरे पौधे को पानी दे देता हूँ। अरे वाह, देखो देखो मेरे गाजर के पौधे में कितनी सारी गाजर उगी है और मेरे मिर्ची के पौधे में तो ढेर सारी तीखी मिर्चियाँ उगी हैं। लेकिन ये क्या हुआ, मेरे आलू का पौधा तो अभी तक सूखा ही है। सुनीली दीदी, जब सब लोग इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करेगा तभी तेरा आलू का पौधा उगेगा और उसमें गोल गोल आलू लगेगा।